तो भाई पिछली वीडियो के लिए सॉरी और वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम फिर से खेलेंगे और भाई पिछली वीडियो के लिए सॉरी क्योंकि उस वीडियो में भाई गलती से पता नहीं कैमरा कैसे बंद हो गया, मुझे पता ही नहीं चला। लेकिन मैंने उसी टाइम फिर से यही वही है, ये वही है। तो चलो भाई अब हम चलेंगे ब्लेंडर। भाई ब्लेंडर में चलते हैं। हाँ भाई मैंने बहुत सुना है ये ब्लेंडर। चलो भाई चलो जल्दी, चलो जल्दी, चलते रहो भाई। ब्लेंडर में नहीं जाना, हम वहाँ चलते हैं। हाँ वहाँ चलते हैं। एक तो यार इतने सारे बंदे हैं, मेरे को लैग कर रहा है। चलो आते रहे। आई हम तो बड़ी जल्दी पहुंच गए। अच्छा नहीं, और ऊपर कितना है ये? अरे भाई है बहुत ऊपर है, बहुत ऊपर है। और अगर एक बंदा गिरा तो सारे नीचे चले जाएंगे। तो शायद पक्का नहीं पता है। ये देखो जैसे मेरे को इकट्ठा हो रहे हैं। कभी धक्का मुक्की क्या बोल रहा हूँ मैं, धक्का मुक्की ये लोग नीचे ना गिर जाए। समझ आ रही है मैं ऊपर चढ़ रहा हूँ, लेकिन मेरे को फिर भी लग रहा है कि मैं नीचे आ रहा हूँ। ओ भाई कितना ज्यादा, अरे भाई कितना ऊपर है। 2 मिनट से ज्यादा हो गया मेरे को चढ़ते हुए और अभी भी ये बहुत चलो जल्दी, चलो चलते रहो, चलते बनो मेरी सेना, चलते बनो मेरी सेना। पीछे से लीड वॉक कर रहे हैं, पीछे से लीड ये कर रहे हैं, आगे से ना। और अब मैं भूलिया कि कोई चीज़ बता कूदो। ओ भाई अरे भाई, ओ भाई ये पूल भी कितना ज्यादा एक्सपेंड हो रखा है। ओह ये मेरे बंदे अभी तक कूद रहे और वापस तक नहीं गए भाई। कूदो मार डिलीट। अब दोबारा से हम चलेंगे सिटी के अंदर। एक सेकेंड भाई, अभी नहीं जाएंगे हम। मेरे पास 8000 है, 8000 के अंदर ये आ रहा है। अरे गलती से ले लिया। मतलब भाई वो अलग ही लेवल का बंदा था। मतलब भाई वो अलग ही लेवल का बंदा था। चलो जल्दी चला। और अब मैं सोच रहा हूँ कि फुल साइज कर लेते हैं। चलो अब हम लेंगे साइज 10,000 वाला तो ले नहीं सकता, ये वाला ले लेते हैं। हाँ ये हमारी जॉइंट सेना तुम लोगों को मारने आ रही है, तुम लोग नहीं बचोगे। भाई ये कौन सी लड़की वाली सेना है? पतली टांग वाली भी आ चुका है, तुम्हारा पापा आ चुका है। ये देखो डेविल आ चुका है, डेविल ये लो।
जाना है, यहाँ पे जाना है और ये वाली स्लीव ले लेनी है। अरे हटो रे बाबा, निकल वही रास्ता रोक लो इनका, सारे रास्ता रोक लो। आ जाओ घेरो इनको, घेरना शुरू कर दो। हाँ देख रहे हो हम कितने सारे लोग हैं। आई शायद ये लोग डर गए, उस साइड भाग रहे हैं। अरे जाने नहीं देना इन्हें, पीछे चलते हैं इनके। किधर जाओगे तुम? घर यहाँ पे देखते ये क्या कर लिया? अबे ये कौन सी एबिलिटी थी? ओ भाई साहब, ये था क्या? मतलब वही समझ नहीं आया। रुक जाओ सारे, रुक जाओ। ये ले, ऊपर चल रहे बाबा। ओए भाई, ये तो मौत का कुआं है, रोब्लॉक्स का मौत का कुआं। ये देखो मेरे प्लेयर को क्या हो गया। जल्दी आओ। तो भाई आज के लिए इतना ही। होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।